हेलो फ्रेंड्स, बार बार उबासी आना। क्या आपको भी बार बार उबासी आती है? तो इसका मतलब है कि शरीर को ऊर्जा की कमी महसूस हो रही है। शरीर की ऊर्जा को बढ़ाने के लिए और बार बार उबासी से परेशान है, उसे हटाने के लिए प्राण मुद्रा की प्रैक्टिस करें डेली बेसिस पे 5 से 10 मिनट। अब हम जानेंगे प्राण मुद्रा कैसे बनाते हैं। प्राण मुद्रा को करने के लिए किसी भी कंफर्टेबल पोजीशन में बैठ जाएं। स्पाइन सीधी रखना है। दोनों हाथों की रिंग लिटिल फिंगर और थंब के टिप को टच करें और बाकी फिंगर आप बिल्कुल सीधी रखें, कुछ इस प्रकार से। बस हर रोज प्राण मुद्रा करें 5 से 10 मिनट गहरी श्वास के साथ। इससे आपके शरीर को ऊर्जा मिलेगी और बार बार उबासी जो आती है उसमें आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा।